ਕੈਮਰੇ ਦਿਖਾਓ ਕੈਮਰੇ 'ਚ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई व्लॉग। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। रात से ही बहुत ज़्यादा काफ़ी बारिश हो रही है, तो अभी तकरीबन दिन के 10 बज चुके हैं। तो बारिश अभी थोड़ी सी कम हुई है। बाहर चलते हैं और देखते हैं, और आपको माशाल्लाह बहुत ही प्यारा मौसम है दिखाते हैं, और गाँव का माहौल भी दिखाते हैं, कहाँ कहाँ पानी जमा है और कहीं नहीं है। ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਆ ਗਏ ਦੇ ਵਿੱਚ। यार गाना ना काट यार, गाना ना काट।
ਸਾਲੇ ਦੁਨੀਆ